पांडवो को तुम रखो, मैं कोरवो की भीड से तिलक्षिकस्त के बीच में जो टूटे ना वो रीड़े सूरज का अंश हो के फिर भी हूँ अच्छूत में आर्या वर्थ को जीत ले ऐसांग सूत पूत में पूंती पुत्र हूँ मगर नहु सीको फ्रिय मैं इंद्र मांगे भीके जिससे ऐसांग शत्रिय मैं आओ मैं बताओं महाभारत के सारे पत्र ये भोले की सारी लीला थी किशन के हात सुत्र थे बल्चाली बताया जिने वो सारे राज पुत्र थे काबिल दिखाया बस लोगों को उची गोत्र रगी आनिके सब हुष शोण तेने फक्त वेद बाट के लिए महाभारत के लिए सोने उत्र जाता कि सोने को पिगला के डाला शोन ते कंठ में नीची जाकी होखे कि या वेद का पढ़न तुने यही था गुणा तेरा तु सारती का अन्ष था तो क्यों छिपे मेरे पिछे मैं भी उसी का अन्ष था उची नीच की यजड़वो अहंकारी द्रोन था वीरो की उसकी सूची में अरजुन के सिवा कोन था माना था माधव को वी तो क्यों डरा एक लव्य से मांग के अंगूठा क्यों जताया पार्थ भव्य है रथ पेसा जाया जिसने कृष्ण हनुमान को योद्धाव के युद्ध में लड़ाया भगवान को नंदलाल तेरी डाल पीछे अंजे ने यते नियती का ठोर थी जो दोनों वंदनियत उचे उचे लोगों मैं मैं ठहरा छोटी जातका खुद से ही अंजान मैं न घर का न घाट का सोने साथ अतन मेरा अभेद्य मेरा अंग था करनका कुंडल चमका लाल नीले रंग का इतिहास सक्ष है कि वो दमैनी पून था बस एक मजबूरी थी में वचनों का शोकीन था गर ना दिया होता वचनों मैंने कुंती माता को तो पांडवों के खुण से मैं धोता अपने हाथों सामदामदंडवेद सुत्र मेरे नाम गंगा मां का लाड़ लामे खांवखा बदनाम था कवर वो से होके भी कोई करनकोना भूलेगा जाना जिसने मेरा दुखो करनकरन बोलेगा भसकर पिता मेरे हर किरन मेरा सुवर्न है वड में अशोक मैं तू तो खाली परन है पुरुक्षेत्र की उस मिट्टी में मेरा भी लगू जिर्म है देख चानक है उस मिट्टी को करनकरन बोलेगा